إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أئذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ہر طرح کی تعریف اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبا ہے اور درود و سلام نازل ہوں اللہ کے تمام نبیوں پر خصوصا آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر محترم حاضرین دنیا میں جتنے انسان آئے ہیں ایک متعینہ مدت گزارنے کے بعد ان کو موت کا جام پینا ہے بہت سارے لوگ آئے اور چلے گئے جو ہیں وہ بھی چلے جائیں گے جو آنے والے ہیں ان کو بھی موت کا جام پینا ہے صرف اللہ کی ذات ایسی ہے جو ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہے گی اللہ کو کبھی موت نہیں آئے گی اللہ کو کبھی نیند اور اونگ بھی نہیں آتی اللہ کے علاوہ جتنے بھی انسان ہیں چرند پرند درند سب کو موت آئے گی انبیاء اور رسل کو بھی موت سے ہمکنار ہونا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی ایک متعینہ مدت گزارنے کے بعد اس دنیا سے رخصت ہو گئے آپ کو بھی وفات آئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے سلسلے میں بہت سارے مسلمانوں میں غلط عقیدہ ہے کہ آپ کو موت نہیں آئے گی آپ دنیا سے وصال کر گئے ہیں آپ پردہ کر گئے ہیں یہ بات غلط ہے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کل نفس ذائقۃ الموت ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے جتنے نبی جتنے رسول جتنے پیغمبر آئے سب کو موت کا جام پینا پڑا حضرت عیسیٰ علیہ السلام ایک ایسے نبی ہیں جن کو زندہ آسمان پر اٹھا لیا گیا ہے اور ہمارا عقیدہ ہے کہ قیامت کے قریب وہ دنیا میں دوبارہ آئیں گے اللہ کے حکم سے دجال کو قتل کریں گے پھر ان کو بھی موت آئے گی اگر کوئی شخص یہ عقیدہ رکھتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو موت نہیں آئی ہے آپ کی وفات نہیں ہوئی ہے تو اس کو اپنے عقیدے کی اصلاح کرنی چاہیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا انک میتون و انہم میتون
आप भी मरने वाले हैं और वो लोग भी मरने वाले हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 63 साल की ज़िंदगी गुजारने के बाद इस दुनिया से रुखसत हो गए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आखिरी लम्हात अल्लाह ताला ने बहुत पहले से इसका इशारा दे दिया था कि अब आप दुनिया से रुखसत होने वाले हैं। हमें और आपको मालूम है कि 53 साल ज़िंदगी गुजारने के बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का से मदीना की तरफ हिजरत किया। सन 6 हिजरी में आप 1400 सहाबा के साथ मदीना से निकल करके मक्का आए। आपका मकसद था उमरा करना। हुदैबिया के मकाम पर रोक दिया गया और मुसलमानों और मक्का के काफिरों के दरमियान सुलह हुई। 2 साल के बाद सन 8 हिजरी में मक्का फतेह हो गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ उस वक्त 10,000 लोग थे। काबतुल्लाह बुतों से पाक कर दिया गया और अल्लाह तबारक व तआला ने यह ऐलान कर दिया कि अब इसके बाद कोई भी मुशरिक मक्का के अंदर दाखिल नहीं होगा। मक्का का फतेह हो जाना, काबतुल्लाह का बुतों से पाक हो जाना, ये इस बात की तरफ इशारा था कि आपका मिशन धीरे धीरे पूरा हो रहा है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2 साल के बाद सन 10 हिजरी में हज का इरादा किया और ऐलान करवा दिया। उस वक्त आपके साथ कमोबेश 1,40,000 सहाबे किराम ने हज किया और ये आपका आखिरी हज था, यही आपका हज था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज के मौका पर ऐलान किया कि लोगों हज के अरकान मुझसे सीख लो, मुमकिन है अगले साल मैं तुमसे मुलाकात न कर सकूं। आपका ये जुमला भी इस बात की तरफ इशारा था कि आप दुनिया से रुखसत होने वाले हैं। अरफात के मैदान में हैं। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद की वो मशहूर आयत उतारी, अल्यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रदीतु लकुमुल इस्लाम दीना। आज के दिन मैंने तुम्हारे दीन को मुकम्मल कर दिया, अपनी नेमत की इतमाम कर दी और दीन इस्लाम को पसंद किया। ये बात भी इस बात की तरफ इशारा था कि आपका जो मिशन था वो पूरा हो गया। और मक्का ही नहीं बल्कि अतराफ व अकनाफ और अरब के तमाम गोशों में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज़ फैल गई। तो ये इस बात की तरफ इशारा था कि आपकी मिशन तकमील को पहुंच रही है। और सबसे आखिरी बात और इस सिलसिले में बहुत अहम बात, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरफात के मैदान में सहाबे किराम से खिताब करते हुए पूछा कि अय मेरे सहाबा बताओ, क्या मैंने तुम्हें अल्लाह का पैगाम अमानतदारी के साथ पहुँचा दिया है? 1,40,000 सहाबे किराम ने इस बात की गवाही दी कि हाँ अल्लाह के रसूल, आपने अल्लाह का पैगाम हमें बड़ी अमानतदारी के साथ पहुँचा दिया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अंगुश्ते शहादत आसमान की तरफ उठाया और 3 बार आपने फरमाया, अल्लाहुम्मा अशहद, अल्लाहुम्मा अशहद, अल्लाहुम्मा अशहद, ऐ अल्लाह तू भी गवाह रहा, मैंने तेरा पैगाम तेरे बंदों तक पहुँचा दिया। ये भी इस बात की दलील है कि आप दुनिया से रुखसत होने वाले हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक रात सोए हुए थे, तकरीबन आधी रात गुजरी होगी। आपने अपने ग़ुलाम को जगाया और कहा मुझे बकी ले चलो। बकी मदीना का कब्रस्तान। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आधी रात बकी में गए, वहाँ के मदफून सहाबा के लिए आपने दुआएं की और आप वापस आ गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब बकी से वापस हुए तो आपके सर में दर्द शुरू हुआ और ये दर्द आपके ज़िंदगी के आखिरी लम्हे तक बाकी रहा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये दर्द बढ़ता गया, नकाहत और कमज़ोरी बढ़ती गई, यहाँ तक कि आप किसी भी बीवी के पास होते थे तो आप एक बात कहा करते थे, मैं कल किसके यहाँ रहूँगा। गोया कि आपको अपनी बारी का और अपनी जिम्मेदारी का एहसास था। अज़वाज मुतहरात ने इस बात को महसूस किया कि शायद इस कमज़ोरी के दिनों में अल्लाह के रसूल अम्मा आयशा के पास रहना चाहते हैं, इसलिए तमाम अज़वाज मुतहरात ने मुत्तफ़िका तौर पर यह फ़ैसला किया कि ऐ अल्लाह के रसूल, आप जहां चाहें आप क़याम कर सकते हैं और उसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी ज़िंदगी के आखिरी अय्याम हुजरे आयशा में गुजारते हैं। 5 दिन पहले की बात है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब बीमारी की शिद्दत बहुत ज़्यादा बढ़ गई तो आपने फरमाया कि मेरे ऊपर 7 मशकीज़ों का पानी डाला जाए।
सात मशकीज़े जिसके मुंह ना खोले गए हों, यानी पूरा लबालब भरा हो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक बड़े टब के अंदर बैठाया गया और आपके ऊपर सात मशकीज़ों का पानी डाला गया, यहाँ तक कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हाथ से इशारा किया, बस बस बस, तब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर से पानी को रोक दिया गया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी में तशरीफ लाए, सहाबे किराम का जम्मे गफीर है, आपने बहुत सारी बातें उनको बताई और बहुत सारी नसीहतें की, जिसमें से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बात ये बताई कि एक बंदे को अल्लाह ने अख्तियार दिया, वो चाहे तो दुनिया में कुछ दिन और रह सकता है, और अगर चाहे तो उसको बादशाहत भी अता की जाएगी, और अगर वो चाहे तो अल्लाह से मुलाकात कर ले और जन्नत में दाखिल हो जाए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उस बंदे ने अल्लाह से मुलाकात को तरजीह दी और दुनिया में रहना पसंद नहीं किया। ये जुमला सुनना था कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ज़ारो क़तार रोने लगे। सहाबा ने हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को रोते हुए देखा तो कहा, इस बूढ़े शख्स को देखो, अल्लाह के रसूल किसी इंसान की बात बता रहे हैं और अबू बकर रो रहे हैं। अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को मालूम था कि वो कोई और बंदा नहीं, वो अल्लाह के रसूल हैं, जिनके पास सामने दो ऑप्शन रखा गया और आपने अल्लाह से मुलाकात को पसंद किया। यही वजह है कि अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में सबसे ज़्यादा अक्लमंद, सबसे ज़्यादा दूरंदेश और सबसे ज़्यादा हालात को समझने वाले थे। मस्जिद नबवी में जो दरवाज़े थे, जो सदर दरवाज़ा था उसके अलावा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सारे दरवाज़ों को बंद कर दिया जाए, सिर्फ अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का दरवाज़ा खुला रखा जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसी वक्त ये भी कहा कि अल्लाह ताला ने मुझे अपना दोस्त बनाया है और अब मैं इंसानों में से किसी को अपना दोस्त बनाना पसंद नहीं करता हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा के सामने अपने आप को पेश किया और कहा कि अगर कोई शख्स किसी पर जुल्म किया हो तो दुनिया में माफ़ी तलाफ़ी कर ले, दुनिया की ये रुसवाई आखरत की रुसवाई से बहुत कम है, आखरत की जिल्लत और रुसवाई बड़ी ख़तरनाक है। और इमाम कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा से कहा कि मैंने भी अगर किसी के ऊपर जुल्म किया हो, मैंने भी अगर किसी को तकलीफ़ पहुंचाई हो तो मेरा ये जिस्म हाजिर है, आज वो मुझसे बदला ले ले। सहाबे किराम ज़ारो क़तार रोने लगे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस बात को सुन करके सहाबा को ये एहसास हुआ कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब इस दुनिया से रुख़सत होने वाले हैं। आपकी वफ़ात से चार दिन पहले का वाकया है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लाओ मैं कुछ वसीयतें लिखवा दूँ, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो वसीयत नहीं लिखवा सके, अल्लाह की मर्ज़ी थी। लेकिन आपने उस वक्त ज़ुबानी तीन वसीयतें की, एक वसीयत ये थी कि मुशरिकीन को जज़ीरतुल अरब से निकाल दिया जाए, दूसरी वसीयत ये थी कि बाहर से जो आने वाले डेलीगेट्स हैं, मेहमान हैं, उनकी उसी तरह तकरीम की जाए जैसे मैं करता हूँ। राबी कहते हैं तीसरी वसीयत में भूल गया, सही बुखारी की हदीस है। फिर सही बुखारी की दूसरी हदीस में यह है कि तीसरी वसीयत ये थी कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कुरान पर मजबूती के साथ अमल करो और कुरान को अपनी ज़िंदगी के अंदर दाखिल करो। चार दिन से पहले तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम नमाज़ें खुद पढ़ाते थे, नकाहत और कमज़ोरी के बावजूद भी आप मस्जिद में तशरीफ़ लाते और आप सहाबे किराम को नमाज़ पढ़ाते। चार दिन पहले आपने मगरिब की नमाज़ पढ़ाई और मगरिब की नमाज़ के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीमारी और बढ़ गई, आप पर गशी तारी होने लगी। ईशा की नमाज का वक्त हुआ, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा क्या नमाज हो गई, सहाबा ने कहा अल्लाह के रसूल नहीं, एक बार दो बार तीन बार गशी तारी हुई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मुरू ले बिलालिन फलियुअज़्ज़िन व मुरू अबू बकरिन फलियुसल्ली बिन्नास, हज़रत बिलाल को हुक्म दो कि वह अज़ान कहें और हज़रत अबू बकर को हुक्म दो कि वो नमाज़ पढ़ाएं।
आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीन मर्तबा ये बात कही, गोया कि आप उम्मत की सबसे अहम जिम्मेदारी जो नमाज की जिम्मेदारी है, मुसल्ले की जिम्मेदारी है, इस मुसल्ले को भी आपने अबू बकर के हवाले कर दिया और उम्मत को इस बात का सबक दिया कि इस उम्मत मेरे बाद इस उम्मत की बागडोर अगर कोई संभालने वाला है तो वो अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस हुक्म के बाद हजरत बिलाल ने अजान दी, हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने नमाज पढ़ाई और उसके बाद से हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु नमाज पढ़ाते रहे। वफात से दो दिन पहले की बात है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़रा इफाका हुआ, जोहर की नमाज में आप मस्जिद में तशरीफ़ लाए, हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उस वक्त इमामत करा रहे थे, लोगों ने खिखारना शुरू कर दिया ताकि अबू बकर को मालूम हो कि अल्लाह के रसूल तशरीफ़ ला चुके हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसल्ले के बगल में बैठ गए। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अल्लाह के रसूल की इमामत में और पूरी उम्मत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की इमामत में नमाज पढ़ रही थी। हज़रत अबू बकर ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इख्तदा की और सहाबा ने अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की इख्तदा की। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई नमाज नहीं पढ़ा सके। एक दिन पहले की बात है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत फ़ातिमा को बुलाया। हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा आई, उस वक्त आपने फजर की नमाज में दरवाज़ा पर्दा हटाया, देखा कि अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इमामत कर रहे हैं और तमाम लोग आपके पीछे सुकून के साथ नमाज पढ़ रहे हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी फरहत का इजहार किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर पर्दा गिरा दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके बाद अपनी बेटी फ़ातिमा को बुलाया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी वफात की खबर दी। आपने हज़रत फ़ातिमा के कान में कुछ कहा तो वो रोने लगी, फिर हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के कान में दोबारा कुछ कहा तो हंसने लगी। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा कहती हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद मैंने हज़रत फ़ातिमा से पूछा कि वो क्या राज की बात थी जब प्यारे नबी ने एक बार तुम्हारे कान में कुछ कहा तो तुम रोने लगी थी और बाद में कुछ कहा तो हंसने लगी। हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने कहा कि जब पहली बार आपने मेरे कान में कुछ बात कही थी तो वो ये थी कि बेटी अब मैं इस दुनिया से रुख्सत होने वाला। तो हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ज़ारो क़तार रोने लगी। फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे घराने में, मेरे ख़ानदान में सबसे पहले जो मुझसे मुलाकात करेगा वो मेरी बेटी तुम हो। कहते हैं ये सुन करके मैं हंसने लगी, मुस्कुराने लगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये बातें और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये अमल इस बात की दलील है कि बहुत जल्द आप दुनिया से रुख्सत होने वाले हैं। और ये उसी दिन की आखिरी दिन की बात है, हज़रत अब्दुर्रहमान बिन अबी बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जो हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के भाई हैं, वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में आए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि उनके हाथ में मिसवाक है, बार बार आप उसी मिसवाक की तरफ देख रहे हैं। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने कहा, मुझे एहसास हुआ कि आप मिसवाक चाहते हैं। मैंने पूछा कि ऐ अल्लाह के रसूल, क्या आप मिसवाक करना चाहते हैं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नकाहत और कमज़ोरी की वजह से बोल नहीं सके। आपने सर के इशारे से फरमाया कि हाँ, मैंने अब्दुर्रहमान बिन अबी बकर से वो मिसवाक लिया और नबी के हवाले कर दिया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुंह में डाला तो सख्त होने की वजह से आप वो मिसवाक कर नहीं सके। मैंने कहा कि ऐ अल्लाह के रसूल, अगर आप इजाज़त दें तो मैं इस वक्त मिसवाक को नरम कर दूँ। फिर हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने मिसवाक को अपनी दांतों से नरम किया, फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले किया। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा कहती हैं कि अल्लाह का करम है कि अल्लाह तबारक व ताला ने आखिरी वक्त में
मेरे लुआब को और नबी के लुआब को भी मिला दिया। इस तरीके से मैंने मिसवाक करके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले किया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिसवाक किया। इसी तरीके से हजरत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाहु ताला अन्हा कहती हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बुखार और आपकी आपका दर्द इतनी शिद्दत के साथ था, आप एक चादर ओढ़े हुए थे, आपके बगल में पानी का प्याला रखा हुआ था, बार बार घबराहट की वजह से आप अपने चेहरे से चादर को हटा देते थे, फिर ढक लेते थे, फिर हटा देते थे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह से दुआ करते थे, अल्लाहुम्मा इन्नी औज़ु बिका मिन सकरातिल मौत, ऐ अल्लाह मौत की सख्तियों से मैं तेरी पनाह चाहता हूँ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बार बार अपना हाथ उस पानी के प्याले में डालते और आप अपने चेहरे पर मल लिया करते थे। हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा कहती है कि मैंने दम करने का इरादा किया तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हाथ से रोक दिया। ये आखिरी अय्याम हैं और आखिरी घड़ियां हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लानतुल्लाहि अलल यहूदी वन नसारा इत्तखदु कुबूर अंबियाइहिम मसाजिदा, अल्लाह यहूदियों पर लानत करे, अल्लाह नसरानियों पर लानत करे, उन्होंने अपने नबियों की कब्रों को सजदागाह बना लिया। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत को यह पैगाम दे रहे थे कि किसी नबी की कब्र पर सजदा नहीं बनाना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी हुक्म दिया कि किसी कब्र पर मस्जिद की तामीर ना की जाए। आपने यहूद और नसारा पर लानत करके और मस्जिदों को उनके कब्रों पर तामीर करने की ममानियत करके उम्मत को यह पैगाम दिया कि जब नबी की कब्र पर मस्जिद तामीर नहीं की जा सकती है तो नबी की किसी उम्मत की कब्र पर मस्जिद तामीर करना कैसे दुरुस्त हो सकता है। इस तरीके से आपने शिर्क के खिलाफ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को तबलीग की और वसीयत की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसी वक्त ये भी वसीयत की कि नमाजों का ख्याल करना, अस्सलातु वमा मलकत अईमानुकुम, नमाज का ख्याल करना, अपने मातहतीन का ख्याल करना, अपने ग़ुलामों का ख्याल करना, अपनी बीवियों का ख्याल करना, अपने बच्चों का ख्याल करना, गोया कि आप अपनी वफात से चंद लम्हे पहले हुकूकुल्लाह और हुकूकुल इबाद की वसीयत कर रहे हैं। लेकिन अफसोस है आपकी ये उम्मत नबी की मोहब्बत का दम भरने वाली अल्लाह के नबी की इस वसीयत को भूल गई। आज ना नमाजों का एहतमाम है, ना अपने मातहतीन का ख्याल है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिंदगी के आखिरी लम्हे में जिस बात की वसीयत की वो यही थी, अस्सलातु वमा मलकत ईमानुकुम, ऐ मेरी उम्मत के लोगों नमाजों की पाबंदी करना, नमाजों की पाबंदी करना, नमाजों की पाबंदी करना, वमा मलकत ईमानुकुम, और जो तुम्हारे मातहतीन हैं उनका ख्याल रखना। मातहतीन में बीवी भी आती है, मातहतीन में बच्चे भी आते हैं, मातहतीन में ग़ुलाम भी आते हैं, मातहतीन में हमारे नीचे काम करने वाले वो तमाम लोग आते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुकूकुल इबाद और हुकूकुल्लाह दोनों की बैक वक्त तालीम दी। अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह से दुआ करते हैं, अल्लाहुम्मग़फिरली वरहमनी वअल्हिक़नी बिर्रफ़ीक़िल आला। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान से जो आखिरी जुमला निकला वो यही था। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई गुफ्तगू नहीं कर सके। अम्मा आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कहती हैं कि आपकी आवाज़ इतनी धीमी, इतनी बारीक थी, सुनाई नहीं देता था। मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुंह पर अपना कान रखा और गौर से सुना तो मैंने सुना कि अल्लाह के रसूल यही पढ़ रहे हैं, अल्लाहुम्मग़फिरली, ऐ अल्लाह तू मुझे माफ़ कर दे, वरहमनी, ऐ अल्लाह मेरे ऊपर रहम फरमा, वअल्हिक़नी बिर्रफ़ीक़िल आला, और ऐ अल्लाह मुझे वो आला दर्जात वालों के साथ मिला दे। अम्मा आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कहती हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस वक्त ये जुमला
अल्लाह कहा था, आपका सर मेरी गोद में था और मेरे दिल और मेरी टोड़ी के दरमियान था, यानी आप मेरे सीने पर सर रखे हुए थे। और आखिरी वक्त में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये जुमला पढ़ा, अल्लाहुम्मग़फिरली वरहमनी वअल्हिक़नी बिर्रफ़ीक़िल आला, ये कहते ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सर लुढ़क गया। और ये आफ्ताब रिसालत जिसने 23 साल तक पूरी दुनिया में अल्लाह का पैगाम पहुंचाया और जिसके दावत की किरणें ज़मीन के कोने कोने तक पहुंची और मक्का की सरजमीन पर तुलू होने वाला यह आफ्ताब मदीना की सरजमीन में हमेशा हमेश के लिए गुरूब हो गया और क़यामत की सुबह तक इंशाअल्लाह गुरूब रहेगा। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो हदीस में बता दूँ आपको, आपने फरमाया कि क़यामत के दिन सबसे पहले मेरी कब्र खोली जाएगी, सबसे पहले मैं कब्र से निकलूँगा। ये तमाम बातें इस बात की दलील हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात हो चुकी है। हम और आप अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करते हैं और मोहब्बत होनी चाहिए, और मोहब्बत के सिलसिले में मैंने पिछले जुमा को खिताब किया था, लेकिन मोहब्बत में अकीदे की गड़बड़ी, ये दुरुस्त नहीं है। हमारा ये अकीदा है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी दुनिया से रुखसत हो चुके हैं। बताइए, सहाबा से ज़्यादा नबी से मोहब्बत करने वाला कौन हो सकता है? लेकिन जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वफ़ात की खबर मदीना में फैली तो मदीना में सन्नाटा छा गया, हर तरफ तारीकी छा गई। सहाबे किराम कहते हैं कि मदीना के लिए सबसे खुशी का दिन वो दिन था जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से हिजरत करके मदीना पहुंचे थे, और मदीना का सबसे तारीख दिन वो दिन था जिस दिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें छोड़ करके इस दारे फानी से कूच कर गए थे। हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को भी मालूम पड़ा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात हो गई है। आप अपने आप पर काबू नहीं पा सके, बेकाबू हो गए। आपने अपनी तलवार म्यान से निकाल ली और ऐलान कर दिया, सुन लो, अगर कोई ये कहेगा कि अल्लाह के रसूल का इंतकाल हो गया है तो उमर की यह तलवार उसकी गर्दन काट देगी। इतना जरी और बहादुर इंसान जिसके बारे में इमाम कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उमर का रोब व दबदबा इस कदर है कि अगर शैतान उस गली में आता है तो उमर के रोब व जलाल की वजह से वो गली बदल देता है। लेकिन हज़रत उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु नबी की वफ़ात की खबर बर्दाश्त नहीं कर सके, बेकाबू हो गए और आपने ऐलान कर दिया, जो भी कहेगा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल हो गया है मैं उसकी गर्दन मार दूंगा। अकीदे का मसला था, लोगों की अकीदे की हिफाजत का मसला था। मेरे भाइयों, मोर्रखीन ने लिखा है कि इस उम्मत पर दो लोगों के इतने एहसानात हैं क़यामत की सुबह तक नहीं भुलाया जा सकता। एक नबी की वफात के मौका पर जब तमाम मुसलमानों के अंदर सरासीमगी फैली हुई थी, उस वक्त अबू बकर ने उम्मत को संभाला, और एक जब खल्क कुरान का मसला उठा और पूरी दुनिया खल्क कुरान के सिलसिले में डगमगा रही थी, उस वक्त इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह ने उम्मत को संभाला। अगर मैं इनकी तारीख दोहराऊं तो जुमा का ये मुख्तसर वक्त इस बात का मुतहम्मिल नहीं है कि तारीख के औराक पलटे जाएँ, लेकिन हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने उम्मत के अकीदे की हिफाजत की, मस्जिद नबवी में दाखिल हुए, देखा कि मस्जिद नबवी सहाबे किराम से खचाखच भरी हुई है, लोग हज़रत अबू बकर हज़रत उमर फारूक के सामने बैठे हुए हैं और हज़रत उमर फारूक ऐलान कर रहे हैं, जो कोई ये कहेगा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल कर गया है मैं उसकी गर्दन मार दूंगा। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मस्जिद के दूसरे किनारे में खड़े हुए। यही अबू बकर हैं जिन्होंने नबी से सबसे ज्यादा मोहब्बत की है, यही अबू बकर हैं जिनके बारे में हमारे नबी ने फरमाया तमाम के एहसानात का बदला मैंने दुनिया में चुका दिया है। अबू बकर के एहसानात का बदला मैं चुका नहीं चुका हूं, अल्लाह ताला क़यामत के दिन अदा करेगा, यही अबू बकर हैं। लेकिन जब अकीदे का मसला हुआ, खड़े हुए और कहा अला मन कान याबुदु मुहम्मदन फइन्न मुहम्मदन कद मात। उठाओ बुखारी,
जिस वक्त अबू बकर सिद्दीक ने अपनी जुबान से यह जुमला कहा होगा, उनके दिल पर कितना गिरा गुजरा होगा। अला मन काना याबुदु मुहम्मदन फइन्ना मुहम्मदन कद मात। सुन लो, जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत करते थे वो सुन ले कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात हो चुकी है। वमन काना याबुदुल्लाह, और जो अल्लाह की इबादत करता था वो सुन ले, फइन्नल्लाह हय्युल ला यमूत, अल्लाह जिंदा है, उसको कभी मौत नहीं आएगी। और आपने दलील में कुरान मजीद की वो आयत पढ़ी, इन्नका मय्यतुम व इन्नहुम मय्यतून, आपको भी मौत आने वाली है और उन सबको मौत आने वाली है। वमा मुहम्मदुन इल्ला रसूल कद खलत मिन कब्लिहिर रुसुल। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने जब ये आयतें पढ़ी, सहाबे किराम का वो मजमा जो उमर फारूक की तरफ था सिमट करके अबू बकर की तरफ आ गया। है तो उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं, मुझे ऐसा लग रहा था कि यह आयत अभी नाजिल हो रही है। मैंने नबी के वफात की खबर जब कुरान की आयतों और दलीलों से सुनी तो मेरे पैर मेरे जिस्म का बोझ बर्दाश्त नहीं कर सके, मैं यूं ही बैठ गया। उसके बाद हर सहाबी की जुबान पर यही जुमला था, वमा मुहम्मदुन इल्ला रसूल कद खलत मिन कब्लिहिर रसूल। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी एक रसूल थे, जिस तरीके से इससे पहले रसूल आए और चले गए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी रुखसत हो गए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी चले गए। ये तमाम बातें इस बात की दलील हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया से रुखसत हो चुके हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात जिस दिन हुई वो दिन पीर का दिन था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात जिस दिन हुई वो तारीख 12 रबीउल अव्वल की थी। मेरे भाइयों, कौन मुसलमान होगा जो नबी से मोहब्बत न करे। लेकिन मेरे भाइयों, आज इल्म से दूरी, हदीस से दूरी, कुरानी तालीमात से दूरी का नतीजा ये हो गया, हम देख रहे हैं कि एक तरफ तो पीर का दिन है, 12 रबीउल अव्वल की तारीख है, आफ्ताब रिसालत हमेशा के लिए गुरूब हो चुका है, सहाबे किराम बेकाबू हो चुके हैं, मदीना में तारीकी फैल गई है, लेकिन एक 12 रबीउल अव्वल आज है कि लोग जश्न मना रहे हैं, एक 12 रबीउल अव्वल है कि लोग ढोल और ताशे बजा रहे हैं, एक 12 रबीउल अव्वल आज है कि लोग नबी के नाम पर नाच और गाने कर रहे हैं। मेरे भाइयों, नबी से हकीकी मोहब्बत करने वाला कभी ये सब काम नहीं कर सकता है। मैं बारहा ये बात बताता रहता हूँ कि शैतान कभी भी इंसान का पीछा नहीं छोड़ता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत कब हुई इसकी कोई भी सही तारीख हदीस के अंदर नहीं है, लेकिन आपकी वफात की तारीख मौजूद है। आप 12 रबीउल अव्वल को इंतकाल किए हैं। जब पैदाइश की तारीख नहीं है तो पैदाइश की तारीख मुतय्यन करके जश्न मनाना ये कैसे सही हो सकता है? और 12 रबीउल अव्वल को आपकी वफात हुई, लेकिन शैतान इंसान को गुमराह करने का कोई भी मौका हाथ से जाने नहीं देता है। लोगों के दिमाग में ये बात ठोक दिया कि नबी 12 रबीउल अव्वल को पैदा हुए थे, और नबी पैदा हुए तो नबी के नाम पर जश्न मनाया जाए। मेरे भाइयों, मोहब्बत में ये उम्मत पागल हो गई, बगैर दलील के। जब बगैर दलील के हम काम करेंगे तो ऐसे ही होगा। नवासे की शहादत पर मातम करेंगे और नाना की वफात पर जश्न मनाएंगे। यही शैतान का हरबा है, यही शैतान चाहता है कि उम्मत को गुमराह कर दिया जाए। लेकिन आज लोग इस बात को समझने के लिए तैयार नहीं है। लेकिन हम अल्लाह की रहमत से नाउम्मीद नहीं हैं, हमें यकीन है कि आज नहीं तो कल लोग ये बात ज़रूर समझेंगे। और हमारी और आपकी सबकी जिम्मेदारी है कि सही बात सही तरीके से लोगों तक पहुँचाया जाए। पहुँचाना, बताना, समझाना, तबलीग करना हमारा काम है, उनके दिलो दिमाग में बैठा देना ये अल्लाह का काम है।
لیکن اگر ہم نے اپنی ذمہ داری کو نہیں نبھایا تو کل قیامت کے دن ہمیں اللہ کے سامنے جواب دینا ہوگا۔ ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کو سچا پکا مسلمان بنائے، نبی سے حقیقی محبت کرنے کی توفیق عنایت فرمائے، بدعات و خرافات سے اور شرک کی غلاظتوں سے اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ اللہ جب تک دنیا میں رکھے اسلام پر قائم رکھے، خاتمہ ہو تو ایمان بالخیر پر ہو۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم، برحمتک یا ارحم الراحمین۔ آمین۔